मैं तुम्हें सुनाऊं कथा बृहस्पतिवार की। कथा एक साधु की है ये, कथा एक परिवार की। सुनो सुनो मैं तुम्हें सुनाऊं कथा बृहस्पतिवार की। कथा एक साधु की है ये, कथा एक परिवार की। सुनो सुनो मैं तुम्हें सुनाऊं कथा बृहस्पतिवार की। कथा एक साधु की है ये, कथा एक परिवार की। की है ये कहानी, एक सभ्य परिवार था। खुशियां ही खुशियां थी घर में, छोटा सा संसार था। सास ससुर संग बेटा बहू थे, घर में हर खुशहाली थी। बेटा भी लायक था उनका, बहू भी भोली भाली थी। बहू भी भोली भाली थी। बहू सास की सेवा करती, ससुर का वो सम्मान करे। सास भी हर पल उठते बैठते, बहू का ही गुणगान करे। कृपा थी उन पर विष्णु जी की, कमी नहीं थी कुछ घर में। भरा था घर धन धान्य से पूरा, कमी नहीं थी उस घर में। कमी नहीं थी उस घर में। रोज की बात बताऊं, बहू वो आंगन लीप रही। घूंघट भीतर मंद स्वरों में, गावो कोई गीत रही। खन खन चूड़ी छन छन पायल, सुर संगीत का संगम था। आंगन में तुलसी माता का अनुपम रूप मनोरम था। अनुपम रूप मनोरम था। तभी वहाँ पर अलख जगाते संत एक आ जाते हैं। भिक्षा दे दे बेटी मुझको, वो आवाज लगाते हैं। भला तेरा भगवान करेगा, भोजन मुझे करा दे तू। सदा रहे सौभाग्यवती तू, जल थोड़ा पिलवा दे तू। जल थोड़ा पिलवा दे तू। मेरे हाथ सने गोबर में, बोली बहू मृदुवाणी में। तुम ही बताओ साधु बाबा, कैसे पिलाऊं पानी में। भोजन भी करवा देती मैं, अगर मुझे फुर्सत होती। एक नहीं दो चार नहीं, चाहे खा लेते 10 रोटी। चाहे खा लेते 10 रोटी। किसी और दिन आना बाबा, मुँह मांगी भिक्षा दूंगी। भिक्षा के संग तुमको बाबा, भोजन भर इच्छा दूंगी। सुनकर साधु चला गया वो, बहू काम निपटाए रही। घूंघट के अंदर ही
अंदर मधुर मधुर कुछ गाए रही। मधुर मधुर कुछ गाए रही। हंसी खुशी दिन लगे गुजरने, एक दिन ऐसी घड़ी आई, उनके घर में खुशियाँ लेकर नन्ही एक परी आई। गूंज उठा घर किलकारी से, झूम उठा आंगन सारा, महक उठी थी घर की बगिया और खिल उठा चमन सारा। और खिल उठा चमन सारा। रोज बहू बैठ पलंग पे लली को दूध पिलाती है, देख लली का चांद सा मुखड़ा बहू पुलकित हो जाती है। अलख जगाते फिर वो साधु द्वारे पे आ जाता है, भिक्षा दे दे बेटी मुझको वो आवाज लगाता है। वो आवाज लगाता है। बहू मैं खाली नहीं हूँ और किसी दिन तुम आना, जो मांगोगे भिक्षा दूंगी खुशी से बाबा ले जाना। दूध पिला के अपनी लली को इसको अभी सुलाना है, इस हालत में साधु बाबा कठिन मेरा उठ पाना है। कठिन मेरा उठ पाना है। चला गया चुपचाप वो साधु, मिला कुछ नहीं उस घर से, मांग रहा वो अलख जगा के इस घर से कभी उस घर से। पी के दूध सो गई बिटिया, पलंग पे उसको लिटाती है, उसे सुला के बहू तुरंत किसी काम में फिर लग जाती है। किसी काम में फिर लग जाती है। चंद्रकला सी लली बढ़ रहे, अब गुरुकुल में जाने लगी, छोटे मोटे काम में बिटिया माँ का हाथ बटाने लगी। सास ससुर खुशहाल बड़े थे, साथ खेलते पोती के, हरदम उसके साथ में रहते उस इकलौती पोती के। उस इकलौती पोती के। कुछ दिन के बाद एक दिन मांझ रही थी बहू बर्तन, बेटी गुरुकुल गई थी पढ़ने, सास ससुर पति गए सत्संग, फिर से वही साधु घर आया, आके अलख जगाया है, दे बेटी कुछ भिक्षा मुझको, योगी तेरे दर आया है। योगी तेरे दर आया है। फिर उस योगी से मांझ रही हूँ मैं बर्तन, कैसे तुम्हें भिक्षा दूं बाबा, मेरे हाथ लगी जो ठन, कैसा
ये संयोग है बाबा, जब जब भी तुम आते हो मुझको किसी न किसी काम में उलझी हुई पाते हो। उलझी हुई पाते हो। बोला योगी यही जीवन है, जीवन ही एक उलझन है। कभी लीपना आंगन बेटी, कभी मांजना बर्तन है। ऐसे में कुछ समय निकालो और कभी कुछ दान करो। घर आए साधु सन्यासी का बेटी सम्मान करो। बेटी तुम सम्मान करो। फिर वो नार नवेली, कब मैं फुर्सत पाऊंगी। कब बाबा मैं बैठ पलंग पे अपना समय बिताऊंगी। मांग रही हूँ हाथ जोड़ के, मुझको ऐसा वर दे दो। काम काज ना करना पड़े मुझे, ऐसा कोई मंत्र दे दो। ऐसा कोई मंत्र दे दो। में डूब गया वो योगी, फिर खुद ही मुस्काया है। फिर बाबा ने उस औरत को भांति भांति समझाया है। प्रातः काल कभी मत उठना, उठना सूरज उगने पर। कल से तुम्हें स्नान है करना, सास ससुर के जगने पर। सास ससुर के जगने पर। रात ढले जब झाड़ू लगाना, दीप जलाना रात ढले। चूल्हे के पीछे भोजन रखना, चाहे बिगड़े बात भले। ससुर पति से तुम ये कहना, बृहस्पति को कटवाए बाल। इतना काम तू करके देख ले, फुर्सत मिले तुझे तत्काल। फुर्सत मिले तुझे तत्काल। कह के चल दिया योगी, बहू लग गई फिर निज काम। बाबा की बातों से खुश थी, अब तो करूंगी मैं आराम। रात ढले वो झाड़ू मारे, रात ढले ही बारे दी। दिन चढ़ने तक सोए तान के, बन गई पूरी पूरी ढीठ। बन गई पूरी पूरी ढीठ। सास ससुर के बाद नहाए, चूल्हे के पीछे धरे भोजन। सास ससुर और पति से पहले बैठ रसोई करे भोजन। बृहस्पति को पति बाल कटाए, हो गए सारे उल्टे काम। रूठ लक्ष्मी छोड़ गई घर, हो गया घर का काम तमाम। हो गया घर का काम तमाम। हो गए तरस रहे अब खाने को।
घर में धन धान्य भरा था, तरसे दाने दाने को। ऐसी हुई मति भंग बहू की, नौबत आ गई फाके की। क्या होता है अब उस घर में, कथा सुनो अब आगे की। कथा सुनो अब आगे की। भूखी प्यासी बहू बैठी है, हाथ में कोई काम नहीं। बैठी है आराम से, देखो काम का कोई नाम नहीं। तभी वही साधु फिर आया, फिर आवाज लगाता है, भिक्षा दे जो मुझ योगी को, ऐसा कोई दाता है। ऐसा कोई दाता है। हाथ जोड़कर बहू ने बोला, घर में नहीं कुछ खाने को। ऐसी मार पड़ी किस्मत की, तरसे दाने दाने को। भिक्षा में तुम्हें क्या दूं बाबा, खुद खाने को तरस रहे। भूखी लली की देख के सूरत, दोनों नैना बरस रहे। दोनों नैना बरस रहे। हंसते हुए वो साधु बोला, जब था तब तो दिया नहीं। कर कर के फुर्सत का बहाना, दान पुण्य कुछ किया नहीं। आज जो हालत हुई तुम्हारी, इसकी तुम ही दोषी हो। अब रो रो क्यों अपना चेहरा, बेटी तुम क्यों धोती हो। बेटी तुम क्यों धोती हो। बहू कुछ ऐसा कर दो, पहले से दिन आ जाए। पहले थे जो दिन खुशियों के, फिर से वही दिन आ जाए। क्षमा करो अपराध हमारा, हे बाबा अंतर्यामी। मारी गई थी मति हमारी, दया करो मुझ पर स्वामी। दया करो मुझ पर स्वामी। हाथ उठाकर योगी बोले, प्रातः उठ स्नान करो। भोर से पहले झाड़ू लगा के, ईश्वर का फिर ध्यान करो। गोधूली के समय सायं को, घर में दीप जलाना तुम। सास ससुर जब भोजन कर ले, बाद में उनके खाना तुम। बाद में उनके खाना तुम। के पीछे न भोजन रखना, बृहस्पतिवार कटाए न बाल। ऐसा करके देख तू बेटी, कृपा होगी तुरंत तत्काल। इतना कह के चले गए वो, बहू समझ गई सारी बात। ऐसा ही फिर किया है उसने, सुधर गए उसके हालात। सुधर गए उसके हालात।
दिन में सब ठीक हो गया, घर धन धान्य से भर गया फिर। जैसी पहले थी खुशहाली वैसे ही गया खुशी से भर। कथा सुनाई बृहस्पति की, गलती हुई तो करना माफ। विनय करे सुखदेव सभी से, हाथ जोड़ कर कहे अविनाश। हाथ जोड़ कर कहे अविनाश, हाथ जोड़ कर कहे अविनाश, हाथ जोड़ कर कहे अविनाश। शारदा माँ की वंदना, कर गणपति का ध्यान। श्री हरि भगवान की महिमा करो बखान। अमृतवाणी गा रही श्री विष्णु की आज। हंस वाहिनी दो मुझे कोयल सी आवाज। सरगम से अज्ञान हूँ नहीं सुरों का ज्ञान। सरगम सुरों की दायिनी दो मुझको वरदान। श्री विष्णु भगवान जी कमल नयन कहलाए। बार बार अवतार ले पावन धरा पे आए। त्रेता में श्री राम बने, द्वापर में घनश्याम। कल की रूप में कलयुग में लिखा है इनका नाम। जब जब संकट में पड़े देव और इंसान, आए हैं संकट हारी बन श्री विष्णु भगवान। राम रूप में था किया रावण से संग्राम। कौरव कुल का वध किया बन करके घनश्याम। शिव शंकर ने दे दिया राक्षस को वरदान। भस्मासुर शिव शंकर के लेने चला था प्राण। भीष्म मोहिनी धार कर भस्मासुर दिया मार। जहाँ संकट वहाँ है खड़े श्री हरि हर बार। शेष की शैया विराजते लक्ष्मी जी के संग। कमल नयन कोमल हृदय कोमल कोमल अंग। सत्यनारायण की कथा होती जिस स्थान, स्वयं वहाँ पे विराजते नारायण भगवान। लीला दिखाई गोकुल में
कुछ बतलाया, आओ हरि तुम कष्ट निवारो। त्रेता युग के अत्याचारी पूजा पाठ में पड़ते भारी, ले अवतार चले आओ तुम। संतों की रक्षा की खातिर निर्णय लिया हरि ने आखिर, जन्म ले लिया अवधपुरी में। राम लक्ष्मण अवध में जन्मे, देवों की सरहद में जन्मे, विश्वामित्र जी लेकर साथ। दशरथ जी से मांग कर राम लखन का साथ, विश्वामित्र जी ले चले थाम के उनका हाथ। काल चक्र जब द्वापर आया, द्वापर युग की अपनी माया, झूठ कपट छल सत्य पे भारी। पिता को अपनी कैद करा के बैठ गया गद्दी हथिया के, मथुरा का राजा कहलाए। बड़ा क्रूर बड़ा अत्याचारी, क्रोध में था पूरा दोधारी, दया धर्म से दूर खड़ा था। कारागार में बहन देवकी पत्नी थी जो वासुदेव की, जंजीरों में जकड़े हुए थे। ताप मिटाने कंस राज का, सर्प के जैसे अंश राज का, श्री हरि आने वाले थे। बालक बन हरि जेल में आए, माता पिता को मुक्त कराए, पहुँच गए मथुरा में जाकर। श्री कृष्ण ने कंस को मारा, खुशी में झूमे मथुरा सारा, जेल से नाना को छुड़वा कर। नगर हस्तिनापुर में आए, जहाँ पे संकट बादल छाए, अंधा बैठा सिंहासन पर। श्री कृष्ण सब देख रहे थे, मन ही मन में सोच रहे थे, महाभारत हो करके रहेगा। धृतराष्ट्र था पुत्र मोह में, दुर्योधन था देश द्रोह में, बात सभी ये जान रहे थे। दुर्योधन ने पांडव को दिए 5 नागांव, कौरव कुल है महलों में ना पांडव के सिर छांव। महाभारत संग्राम छिड़ गया, चारों तरफ कोहराम छिड़ गया, श्री कृष्ण जी नीति बताते। धर्म के रण में चक्र सुदर्शन, बिना शीश के पड़े हुए तन, कौरव कुल का नाश हो गया। श्री कृष्ण यदि वहाँ न होते, पांडु पुत्र जिंदा न होते, विजय दिलाई श्रीनाथ ने। युद्ध जीत जब वापस आए, पांडव फूले नहीं समाए, स्वयं बड़ाई करते अपनी। बर्बरीक के शीश से पूछा, हे योद्धा तुमने क्या देखा, शीश हंसे और हंसते जाए। शीश से फिर आवाजें आई, सुनो ध्यान से पांचों भाई, जो देखा वो करूं निवेदन। महाकाल बन चक्र सुदर्शन, काट रहा था सबकी गर्दन, तुम थे सुरक्षा
चंद्र चकोर अभी तक हिरण्यकश्यप पिता कहाता। हिरण्यकश्यप था बड़ा दुष्ट और शैतान, कहलाता था राज्य में स्वयं को वो भगवान। अपने पुत्र को पास बुलाकर उसको अपने बगल बिठाकर कहता है मैं हूँ भगवान। नाम न लेना नारायण का, ना गीता ना रामायण का, मैं हूँ बलि मैं हूँ भगवान। बेटा बोला करके निवेदन, चरणों में करके अभिनंदन, पिता आप ऐसे मत बोलो। श्री हरि ही नारायण है, गीता वही है रामायण है, आप है साधारण इंसान। श्री हरि का नाम जपूंगा, प्रतिदिन सुबह हो शाम जपूंगा, बसे नारायण मेरे मन में। हिरण्यकश्यप लाल हो गया, क्रोध में वो महाकाल हो गया, बोला गरज के वो अभिमानी। अग्नि खंभ से बंधवाऊंगा, तुझको जीवित जलवाऊंगा, तुझको यहाँ बचाने वाला। बालक अपना शीश झुकाकर पिता से बोला वो मुस्काकर, कष्ट में साथ निभाने वाले। हिरण्यकश्यप करके गर्जना, बोला तुझ में साहस कितना, आंखें मिलाता अपने पिता से। प्राण दंड तुझे देता हूँ मैं, तेरे प्राण भी लेता हूँ मैं, हरि को तू आवाज लगा ले। लाल दहकते खंभ से बंधा हुआ प्रहलाद, दुष्ट पिता अभिमान वश बन बैठा जल्लाद। लोह खंभ को फाड़ के आए, हरि नर सिंह का भेष बनाए, भक्त को बंधन मुक्त करा कर। क्रोध से आंखें लाल हो रही, लाल लाल विकराल हो रही, क्रोध से नरसिंह कांप रहे थे। उनसे ये वरदान था पाया, नहीं धूप हो नहीं हो छाया, ना घर में हो ना बाहर में, ना दिन हो ना रात्रि प्रहर हो, ना संध्या और ना दोपहर हो, ना अग्नि और ना हो जल से। अस्त्र शस्त्र मुझे मार न पाए, ना मारे मुझे तेज हवाएं, मौत का मुझको भय न रहेगा। आगे बढ़े नरसिंह गरज कर, नीचे गिराया बाल पकड़ कर, खींच के चौखट पास आते हैं। चौखट की दहरी में बैठ कर, पापी को जंघा पर रख कर, हिरण्यकश्यप को ललकारा। ना है घर ये ना बाहर है, ना ही धरा है ना अंबर है, ना ये दिन है ना है रात। शस्त्र ना मेरे हाथ
स्वामी जय जगदीश हरे। भक्त जनों के संकट, दास जनों के संकट क्षण में दूर करे। ओम जय जगदीश हरे। जो ध्यावे फल पावे, दुख बिन से मन का। स्वामी दुख बिन से मन का। सुख संपत्ति घर आवे, सुख संपत्ति घर आवे। कष्ट मिटे तन का। ओम जय जगदीश हरे। मात पिता तुम मेरे, शरण गहूँ मैं किसकी। स्वामी शरण गहूँ किसकी। तुम बिन और न दूजा, प्रभु बिन और न दूजा। आस करूं जिसकी। ओम जय जगदीश हरे। तुम पूर्ण परमात्मा, तुम अंतर्यामी। स्वामी तुम अंतर्यामी। पार ब्रह्म परमेश्वर, पार ब्रह्म परमेश्वर। तुम सबके स्वामी। ओम जय जगदीश हरे। तुम करुणा के सागर, तुम पालन करता। स्वामी तुम पालन करता। मैं मूरख खलकामी, मैं सेवक तुम स्वामी। कृपा करो भरता। ओम जय जगदीश हरे। तुम हो एक अगोचर, सबके प्राणपति। स्वामी सबके प्राणपति। किस विधि मिलो दयामय, किस विधि मिलो दयामय। तुमको मैं कुमति। ओम जय जगदीश हरे। दीन बंधु दुख हरता, ठाकुर तुम मेरे। स्वामी रक्षक तुम मेरे। अपने हाथ उठाओ, अपनी शरण लगाओ। द्वार पड़ा तेरे। ओम जय जगदीश हरे। विषय विकार मिटाओ, पाप हरो देवा। स्वामी पाप हरो देवा। श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ, श्रद्धा भक्ति